अगर किसी बड़े जहाज से भारी कंटेनर समुद्र में गिर जाए तो क्या होता है? आइए समझते हैं इसकी पूरी कहानी। खराब मौसम, तेज हवाओं और खतरनाक लहरों की वजह से कई बार जहाजों से शिपिंग कंटेनर समुद्र में गिर जाते हैं। हैरानी की बात यह है कि जब कंटेनर समुद्र में गिरता है तो वो तुरंत नहीं डूबता। एक भरा हुआ शिपिंग कंटेनर 30 टन तक भारी हो सकता है, लेकिन उसके अंदर फंसी हवा उसे कई घंटों, कभी कभी कई दिनों तक तैरने देती है। जैसे ही कोई कंटेनर समुद्र में गिरता है, जहाज की कंपनी इसकी सूचना समुद्री अधिकारियों को देती है। इसके बाद सर्वे और रेस्क्यू टीमें यह आकलन करती हैं कि इस कंटेनर को सुरक्षित तरीके से निकाला जा सकता है या नहीं। लेकिन हर कंटेनर को निकाला नहीं जाता। अगर उसे निकालना ज्यादा खतरनाक या बहुत महंगा हो तो उसे वहीं छोड़ दिया जाता है। लहरों और नमक वाले पानी की वजह से धीरे धीरे कंटेनर कमजोर पड़ने लगता है। उसके अंदर पानी भरना शुरू हो जाता है और कुछ समय बाद वो चुपचाप समुद्र की गहराई